अरे हमारे भाई नहा रहे हैं। ये पूरे सुपरस्टार बनना चाहते हैं। गजब का व्यू है। और पानी सामने में भी बहुत ही भरा है। पानी सामने में बहुत भरा है। वाटर पार्क जाने का कोई मतलब नहीं है, यहीं आ जाओ, मस्त ठंडा पानी है। अगर डाइव मारना है तो वहाँ से डाइव हो जाएगा, स्लाइड का पता नहीं, लेकिन ड्राइव मस्त होगा यहाँ से। वो देखो इधर उधर उतना दूर दूर तो पानी है। ये इधर एक चच्ची नहा रहे हैं, वो हमारा उधर बाइक खड़ा है और हम भयानक जगह पे हैं।